हर दूसरे दिन गाड़ी धुल देते हैं और कोई काम ही नहीं है। पापा वो शाम को दोस्त के बर्थडे में जाना है। वो साइकिल खड़ी है, चुपचाप चले जा। मैं सोच रहा था गाड़ी, सोचना भी मत, चला जा यहाँ से। टायर भी साफ कर देता हूँ, शीशे भी साफ कर देता हूँ, छत भी साफ कर देता हूँ, पीछे वाला शीशा भी साफ कर दिया, पानी मार दिया, हाँ धुल गई, कवर डाल देता हूँ। पापा चले गए, कवर हटाता हूँ, गाड़ी ले जाता हूँ। ये तो पूरी गंदी हो गई, कवर डाल के खड़ी कर देता हूँ, पता नहीं चलेगा। मेरी न्यू गाड़ी